two parallel plate plus and minus two plates of capacitor. D is the distance between the two plates of capacitor. Epsilon naught is the permittivity of free space, and A is the area of the two plate. So here, according to the equation of capacitance, capacitor. C is equal to epsilon naught A by D. When there is a air inside the two plate of capacitor, the equation of capacitance is given by epsilon naught A by D. Now let's consider that we are placing a dielectric slab inside it. If we place the dielectric slab which has a dielectric constant capital K and its permittivity epsilon, distance between two plates is D. So in that case, what is the capacitance of the capacitor? When dielectric substance between two plates of capacitor, equation of C is equal to epsilon A by D. C का formula क्या हो जाएगा? Epsilon A by D. यहाँ पे जो material था, that is एयर मीडियम या फिर वैक्यूम आप कंसीडर कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपने एक मटेरियल रख दिया, एक मीडियम आ गया, तो मीडियम के लिए आपको परमिटिविटी एप्सिलॉन कंसीडर करनी होगी. सी इज इक्वल टू एप्सिलॉन ए बाय डी हो जाएगा इक्वेशन नंबर टू. फ्रॉम वन एंड टू इसको हम कंसीडर करेंगे सीरीज. रेशियो ऑफ by C is equal to epsilon E by D, epsilon naught E by D, यहाँ से A divided by D cancel होगा, epsilon by epsilon naught and it is known as dielectric constant K. So the value of capacitance when there is a dielectric slab inside the two plates of capacitor becomes K times the capacitance in the absence of dielectric or in the presence of air or vacuum. So what happens when you place dielectric slab inside the two plates of capacitor? Capacitance becomes K times. Capacitance कितना हो जाएगा? K times हो जाएगा. तो जो air में हमने calculate किया था वो कितना था? C जितना मिला. लेकिन जैसे आपने dielectric slab अंदर रखा जिसका dielectric constant K है, तो इसके लिए कैपेसिटेंस की वैल्यू कितनी हो गई? K टाइम्स. मतलब कैपेसिटेंस क्या हुआ? इंक्रीज हुआ. सो विद द हेल्प ऑफ डाइलेक्ट्रिक सब्सटेंस कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर इंक्रीज. लेकिन कितना होता है? तो K टाइम्स हो जाता है. कैपेसिटर कंसिस्ट ऑफ थ्री पैरेलल प्लेट्स ऑफ इक्वल एरिया A. Distance between them is D1 and D2. Dielectric material having permittivity epsilon 1 and epsilon 2 is present between the plates. Calculate the capacitance of the system. Express this capacitance in terms of D1 and D2. Three plates are parallel. Plate 1, plate 2 and plate. All these three plates are parallel. Now, equal area is given. All the plates has equal area. And in that case, for these three parallel plates, we have to calculate the total capacitance of the capacitor. Here, capacitor is formed between two plates. So, we have a three plates, 1, 2 and 3. So, total two capacitors will be formed.
यहाँ पे कितने कैपेसिटर बनेंगे, टू कैपेसिटर बनेंगे एंड दिस टू कैपेसिटर्स आर इन सीरीज, कैसे हो गई है सीरीज में, यहाँ से एक कैपेसिटर और यहाँ से एक दूसरा कैपेसिटर, मतलब ये कनेक्शन कुछ ऐसा बन जाएगा इस तरीके से, ये दो कैपेसिटर बनेंगे, ये दो प्लेट जो होगी ये कॉमन प्लेट होगी दोनों के लिए, तो ये वाली प्लेट और ये वाली प्लेट के लिए ये एक प्लेट है जो दोनों के लिए कैसे होगी कॉमन कॉमन, तो यहाँ पे कितने बनेंगे, दो कैपेसिटर बनेंगे एंड दिस टू कैपेसिटर्स आर कनेक्टेड इन सीरीज, हियर C1 एंड C2 आर कनेक्टेड इन सीरीज इफ रिजल्टेंट कैपेसिटेंस इज सी, देन 1/C इज इक्वल टू 1/C1 प्लस 1/C2 अकॉर्डिंग टू सीरीज कनेक्शन। सीरीज कनेक्शन का फॉर्मूला हमने यहाँ पे अप्लाई कर दिया। C1 C2 की वैल्यू क्या होगी, C1 इज इक्वल टू, तो फॉर्मूला लगाएंगे एप्सिलॉन 1 और एरिया दोनों के लिए सेम है, एप्सिलॉन 1 ए बाय D1 एंड C2 की वैल्यू होगी एप्सिलॉन 2 ए बाय D2, ये वैल्यू हम फॉर्मूला में रख देंगे, 1/C इज इक्वल टू 1/εA/D1 प्लस 1/ε2A/D2। डिनोमिनेटर ऑफ द डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में जाएगा, ये D1 को यहाँ पे लिखेंगे, इट इज D1 बाय एप्सिलॉन 1 ए प्लस, इसको भी ऊपर लेके जाते हैं, D2 डिवाइड बाय एप्सिलॉन 2 ए। नाउ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो एप्सिलॉन 2 वाला D1 के साथ मल्टीप्लाई होगा, एप्सिलॉन 1 वाला D2 के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो D1 एप्सिलॉन 2 ए प्लस D2 एप्सिलॉन 1 ए डिवाइड बाय एप्सिलॉन 1 एप्सिलॉन 2 ए टू ए स्क्वायर। ऊपर एडिशन जो है उसमें ए की वैल्यू कॉमन है दोनों में, तो यहाँ से ए कॉमन निकाल के डिवीजन में से ये कैंसिल कर लेंगे, एप्सिलॉन 2 D1 प्लस एप्सिलॉन 1 D2, ये हमने कॉमन निकाला, एप्सिलॉन 1 एप्सिलॉन 2 यहाँ पे ए स्क्वायर, ये जो ए स्क्वायर होगा ये कैंसिल कर लेंगे, एप्सिलॉन 2 D1 प्लस एप्सिलॉन 1 D2 एप्सिलॉन 1 एप्सिलॉन 2 ए, ये वैल्यू है 1/C की, इसकी वैल्यू आई 1/C, हमें क्या लाना है इफेक्टिव कैपेसिटेंस सी, कैपेसिटेंस ऑफ द रिजल्टेंट कैपेसिटर ऑफ द थ्री प्लेट, तो इसका इनवर्स ले लो, सी इज इक्वल टू एप्सिलॉन 1 एप्सिलॉन 2 ए डिवाइड बाय एप्सिलॉन 2 D1 प्लस एप्सिलॉन 1 D2, ये वैल्यू मिली। अब क्या करते हैं कि ये जो एप्सिलॉन 1 और एप्सिलॉन 2 है ये वैल्यू, इसको हम लेके आते हैं डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में, अब मतलब एप्सिलॉन 2 D1 के डिवीजन में लेके आएंगे, तो यहाँ पे रहेगा खाली कैपिटल ए, ये कहाँ पे जाएगा, तो एप्सिलॉन 2 D1 और एप्सिलॉन 1 D2 के डिवीजन में,
epsilon 2 d1 divided by epsilon 1 epsilon 2 plus epsilon 1 d2 divided by epsilon 1 epsilon 2. वो खाली लिखने में ध्यान दे रहे हो कि समझ भी रहे हो? इधर यहाँ से क्या कैंसिल होगा, एप्सिलॉन टू एप्सिलॉन टू, यहाँ से एप्सिलॉन वन कैंसिल, देयरफॉर वैल्यू ऑफ सी नेट कैपेसिटेंस ए डिवाइड बाय डी वन बाय एप्सिलॉन वन एंड डी टू बाय एप्सिलॉन टू, डी वन बाय एप्सिलॉन वन प्लस अभी जो एप्सिलॉन का फॉर्मूला है, मतलब कि डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट के फॉर्म में आंसर लाना है, तो डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट की जो वैल्यू है, डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट इज गिवन बाय एप्सिलॉन बाय एप्सिलॉन नॉट, डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट बट के इज इक्वल टू एप्सिलॉन बाय एप्सिलॉन नॉट, के का फॉर्मूला क्या है, एप्सिलॉन बाय एप्सिलॉन नॉट। तो यहाँ से आपको क्या चाहिए, एप्सिलॉन वन एंड एप्सिलॉन टू चाहिए, तो एक एप्सिलॉन का फॉर्मूला पहले लिख देते हैं। एप्सिलॉन का फॉर्मूला क्या होगा, तो एप्सिलॉन नॉट के, अगर एप्सिलॉन वन लिखना है तो आपको के वन लेना होगा, अगर टू लिखना है तो के टू लेना होगा। तो सी इज इक्वल टू ए डिवाइड बाय डी वन, एप्सिलॉन वन की जगह पे क्या लिखेंगे, एप्सिलॉन नॉट के वन, एप्सिलॉन नॉट के वन प्लस डी टू एप्सिलॉन नॉट के टू। नाउ एप्सिलॉन नॉट इज कॉमन इन द डिवीजन, तो ये यहाँ से कॉमन निकालेंगे डिवीजन में से, वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट को, ब्रैकेट में रहेगा डी वन बाई K1 प्लस D2 बाय K2, इसको फिर से ऊपर लेके जाते हैं, फिर एप्सिलॉन नॉट A डिवाइड बाय D1 बाय K1 प्लस D2 बाय K2, इट इज वैल्यू ऑफ C। सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ कैपेसिटेंस इन टर्म्स ऑफ K1 एंड K2। Okay, Van der Graaf generator. Yeah, the Van der Graaf generator is a one kind of machine that is used to establish million of volts of potential. When we need a large amount of potential, then we can use this device to establish that potential difference. So, using this device or using this machine, we can generate or we can establish a million volts of potential difference. तो जब ज़्यादा potential difference चाहिए तो कौन सी device use करते हैं, Van der Graaf generator. तो Van der Graaf generator का काम क्या है, to produce large amount of potential difference. जब भी large amount मतलब कि आपको million में potential चाहिए, तो million of volts में potential चाहिए, तो आप Van der Graaf generator जैसी device को use करेंगे. So this is the machine which is used to produce लार्ज अमाउंट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस। नाउ ये लार्ज अमाउंट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस जो हमने जनरेट किया उसका काम क्या है, क्यों जनरेट करने का, तो ये जनरेट किया जाता है चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करने के लिए, टू एक्सेलरेट द चार्ज पार्टिकल। हियर इन दैट लार्ज पोटेंशियल डिफरेंस व्हेन द चार्ज पार्टिकल इज मूविंग इनसाइड दैट, एट दैट टाइम दैट चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेटेड एंड दे गेट सम एनर्जी। ये चार्ज पार्टिकल क्या करते हैं कि वो पोटेंशियल डिफरेंस में से पास किए जाते हैं, जैसे वो चार्ज पार्टिकल उसमें से पास होंगे वो धीरे धीरे क्या गेन करेंगे, एनर्जी गेन करेंगे, मतलब एक्सेलरेट होंगे मतलब उनकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे वेलोसिटी बढ़ती जाएगी उनके पास काइनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी मतलब उसके पास एनर्जी बढ़ रही है, तो ऐसी जो इंक्रीज एनर्जी वाले जो चार्ज पार्टिकल है वो चार्ज पार्टिकल को क्या करते हैं, मैटर के अंदर पेनिट्रेट करवा देते हैं। व्हेन दिस चार्ज पार्टिकल्स आर पेनिट्रेट टू द मैटर वी कैन स्टडी द स्ट्रक्चर ऑफ मैटर विद द हेल्प ऑफ दिस चार्ज पार्टिकल। भी कैसे स्टडी करते हैं, वो भी उनकी कोई मेथड,
लेकिन इससे होता क्या है कि चार्ज पार्टिकल को हम क्या करते हैं, एक्सेलरेट करते हैं। एक्सेलरेट करने से वो एनर्जी गेन करता है। एनर्जी गेन किए हुए पार्टिकल को कहाँ पे लेके जाते हैं, मैटर के अंदर। मैटर के अंदर जाने के बाद उनको स्टडी किया जाता है। तो इससे हमें क्या पता चलता है, स्ट्रक्चर ऑफ मैटर कैसा होगा। सो दैट स्ट्रक्चर वी कैन स्टडी बाय दैट चार्ज पार्टिकल। सो व्हाट इज द यूज ऑफ वैन डेर वाल्स रेडिएटर, टू प्रोड्यूस द लार्ज अमाउंट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस। एंड व्हेन दिस चार्ज पार्टिकल इज enters entire or passing through that potential difference, they get accelerated, and due to acceleration they produce they increase their energy will be increased, and this increased energy particles enters into the matter and we can study the structure of matter. Now let's see what is the principle of van der Graaff generator. प्रिंसिपल स्टडी करने के लिए दो स्फीयर कंसीडर करेंगे। अभी यहाँ पे वैन डेर ग्राफ जनरेटर में क्या प्रोड्यूस करते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस प्रोड्यूस करते हैं। तो एक थियोरेटिकल हम कंसेप्ट तैयार करेंगे जिससे हमें पता चले कि पोटेंशियल डिफरेंस कितना क्रिएट होता होगा। तो वैन डेर ग्राफ जनरेटर में जो एक मशीन हमने तैयार की है, वो मशीन कौन से प्रिंसिपल पे काम करती है, क्योंकि वो एक डिवाइस है, मशीन तैयार की है, लेकिन मशीन कोई ना कोई प्रिंसिपल पे वर्क करती होगी। तो ये कौन से प्रिंसिपल पे वर्क करती है, तो ये प्रिंसिपल स्टडी करने के लिए हमने क्या कंसिडर किया कि लेट कंसिडर दैट वी हैव टू स्फीयर और टू स्फेरिकल सेल। एक स्फेरिकल सेल के लिए हमने रेडियस कंसिडर की कैपिटल आर, और दूसरे स्फेरिकल सेल के लिए हमने कंसिडर की स्मॉल आर। Consider the two spherical cell of radius capital R and radius small r. Let consider that the charge on the spherical cell of capital R it is capital Q, and the charge on spherical cell of radius small r it is small q. तो दोनों के ऊपर चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, दोनों के ऊपर यहाँ पे चार्ज होगा, लेकिन जो लार्ज वाली सेल है उसके ऊपर चार्ज कैपिटल क्यू, और स्मॉल वाली जो सेल हमने यहाँ पे कंसीडर की है उसके ऊपर चार्ज स्मॉल क्यू। नाउ दिस टू स्फेरिकल सेल्स इट्स सेंटर्स आर कोइंसाइड एट दिस पॉइंट, सो बोथ दिस सेल्स प्लेस एट द सेम, और देयर सेंटर्स विल बी कोइंसाइड इन दिस वे वी हैव प्लेस हियर। Due to the charge on the capital R sphere and spherical cell, and due to the charge on the small R sphere, spherical cell, both the charges are different. दोनों charges कैसे हैं, different. So their potential also difference. इसका potential अलग होगा, इसका potential अलग होगा. It means that there is some potential difference between these two cells. ये दोनों के बीच में क्या होगा, potential difference. तो ये potential difference कितना होगा, ये पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, वो हमें ऑब्टेन करना है, एंड दैट इज द प्रिंसिपल ऑफ वैन डेर ग्राफ जनरेटर। तो वैन डेर ग्राफ जनरेटर में हम क्या ऑब्टेन करते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस कितना होना चाहिए, तो वो ऑब्टेन करने के लिए हमने यहाँ पे एक कंसेप्ट लिया हुआ है कि दो स्फेरिकल सेल हमने कंसिडर कर ली, कैपिटल आर वाली और स्मॉल आर वाली, उसमें एक पे चार्ज कैपिटल क्यू, एक पे चार्ज स्मॉल क्यू, दोनों चार्ज डिफरेंट है, दैट्स व्हाई पोटेंशियल, देयर इज सम पोटेंशियल डिफरेंस, एंड दैट पोटेंशियल डिफरेंस इज द पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ वैन डेर ग्राफ जनरेटर। तो ये पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, वो हम ऑब्टेन करेंगे। पोटेंशियल ऑन कैपिटल आर, पोटेंशियल ऑन द स्फेरिकल सेल होता है, वो हम क्या लिखते हैं, KQ by R। तो स्फेरिकल सेल जो कैपिटल R रेडियस वाली है,
वो कैपिटल आर रेडियस वाले स्पेरिकल सेल के ऊपर हमने चार्ज कितना रखा है, कैपिटल क्यू, मतलब ये वैल्यू आ जाएगी के क्यू बाय आर. सो द पोटेंशियल ऑन द स्पेरिकल सेल ऑफ रेडियस आर, इट इज के क्यू बाय कैपिटल आर. बट ये जो दूसरा चार्ज है, ये दूसरा चार्ज जो ये स्पेरिकल सेल के अंदर आया हुआ है, कौन सा चार्ज, स्मॉल क्यू. तो ये चार्ज की वजह से यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड होगी. ये जो चार्ज यहाँ पे रखा है, ये चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड कैपिटल आर डिस्टेंस पे होगी. तो अगर कैपिटल आर डिस्टेंस पे इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो ये स्मॉल क्यू चार्ज का यहाँ पे पोटेंशियल भी होगा, होगा कि नहीं होगा. कैपिटल क्यू चार्ज का आपका खुद का पोटेंशियल होगा के क्यू बाय आर, लेकिन दूसरा स्मॉल क्यू है, स्मॉल क्यू की वजह से इतने डिस्टेंस पे क्या होगा, तो इसका पोटेंशियल होगा कितने डिस्टेंस पे, तो कैपिटल आर डिस्टेंस पे. तो स्मॉल क्यू चार्ज की वजह से कैपिटल आर डिस्टेंस पे जो पोटेंशियल होगा, दैट इज के क्यू बाय कैपिटल आर. मतलब ये पोटेंशियल आपको कहाँ पे मिल रहा है, ऑन द सरफेस ऑफ स्फेरिकल सेल ऑफ रेडियस कैपिटल आर. पोटेंशियल ऑन द स्फेरिकल सेल ऑफ रेडियस स्मॉल आर. स्मॉल आर के लिए पोटेंशियल क्या होगा वो लिखते हैं. समझ लो कि अंदर ये जो आपको स्मॉल आर के लिए चाहिए, ये आपने बड़ा वाला स्फेरिकल सेल जो रेडियस आर का है, और समझ लो कि अंदर कोई स्फेरिकल सेल है ही नहीं. समझ लो कि अंदर कोई स्फेरिकल सेल नहीं है, एक्चुअली है लेकिन अभी समझ लो कि यहाँ पे कोई स्फेरिकल सेल नहीं. यहाँ पे खाली एक मैंने सरफेस कंसीडर किए है, एंड ऑन दैट सरफेस देयर इज अ नो चार्ज, कोई भी चार्ज यहाँ पे नहीं है. इसकी रेडियस आर है, खाली चार्ज कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है, ऑन दी कैपिटल आर सरफेस. तो अगर मुझे यहाँ पे स्मॉल आर डिस्टेंस पे अगर पोटेंशियल फाइंड करना है तो कितना होगा, देयर इज अ नो चार्ज ऑन दी स्फेरिकल सेल ऑफ रेडियस स्मॉल आर, कितना होगा, हमने आगे एक कंसेप्ट स्टडी किया है, व्हेन द चार्ज इज डिस्ट्रीब्यूटेड ऑन द सरफेस ओनली, इनसाइड द सरफेस इलेक्ट्रिक फील्ड इज जीरो, but potential is remain constant from center to surface, and that value is equal to potential at the surface. मतलब यहाँ पे अगर खाली चार्ज अगर सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक पोटेंशियल की वैल्यू कैसी होती है, सेम, एंड दैट इज इक्वल टू के क्यू बाय आर, जो सरफेस पे होगी वही. तो आपको अगर आर डिस्टेंस पे पोटेंशियल फाइंड कर रहा है, तो पोटेंशियल पहले से कितना होगा, के क्यू बाय आर तो होगा ही, कौन सा के क्यू बाय आर वाला, तो कैपिटल वाला. तो यहाँ पे हम आर के लिए लिखेंगे, स्मॉल आर के लिए, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, के क्यू बाय कैपिटल आर, ये वैल्यू तो आएगी के क्यू बाय कैपिटल आर. क्यों आई, क्योंकि अंदर जो हमने सरफेस की है, उसका जो बाहर की सरफेस है, उसका पोटेंशियल अंदर होगा, उसका पोटेंशियल अंदर होगा, दैट इज के क्यू बाय आर. अभी हमने यहाँ पे भी चार्ज रख दिया है, तो ये चार्ज की वजह से अलग से पोटेंशियल होगा, और ये चार्ज कितने डिस्टेंस पे है, स्मॉल आर डिस्टेंस पे, और इसका पोटेंशियल कितना होता है, तो के क्यू बाय स्मॉल आर. तो यहाँ पे एक दूसरा पोटेंशियल ऐड हो जाएगा, के क्यू बाय स्मॉल आर. तो हमें यहाँ पे दो वैल्यू मिल गई, के क्यू बाय कैपिटल आर प्लस के क्यू बाय स्मॉल आर, इक्वेशन नंबर 2. नाउ फ्रॉम दिस टू पोटेंशियल, व्हिच पोटेंशियल इज ग्रेटर, कैपिटल आर वाला ज्यादा बड़ा है कि स्मॉल आर वाला, क्यू स्मॉल आर वाला ग्रेटर है, इसमें से ये दो पोटेंशियल है उसमें से ज्यादा वैल्यू कौन सी, ये वाली बड़ी कि ये वाली बड़ी, पोटेंशियल डिफरेंस डिवीजन में ये जो वैल्यू है ये स्मॉल वैल्यू है. यहाँ पे देखो दोनों में कैपिटल आर,
कैपिटल आर और यहाँ पे एक में कैपिटल आर है लेकिन यहाँ पे स्मॉल आर है, स्मॉल आर वैल्यू स्मॉल वैल्यू होती है, इसका मतलब क्या होगा इफ आर इज स्मॉलर देन वी आर इज ग्रेटर, तो वी आर यहाँ पे ज्यादा बड़ा होगा, सो वी कैन टेक द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन दी टू स्फीयर, पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू स्फेरिकल स्फीयर एंड दिस पोटेंशियल डिफरेंस इज वी आर माइनस वी कैपिटल आर, जो ग्रेटर वैल्यू उसमें से स्मॉल वाली वैल्यू हमें माइनस करनी है, PQ by capital R minus PQ by capital R and minus PQ by capital R plus PQ by small r. सेपरेट करोगे तो ये दो टर्म कैंसिल हो जाएंगे, PQ by R minus PQ by small r बराबर है, हाँ भाई मैंने वो आप पहला वाला इक्वेशन पहले लिख दिया, इट इज स्मॉल आर कैपिटल आर, नाउ के क्यू बाई आर माइनस के क्यू बाई कैपिटल आर, देयरफॉर के क्यू इज कॉमन, नाउ द डिफरेंस इज वन अपॉन आर माइनस वन अपॉन कैपिटल आर, दैट इज वी आर माइनस वी कैपिटल आर, सो दिस इज द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द टू स्फेरिकल सेल, और वी कैन ऑल्सो से दैट इज द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द वैन डेर ग्राफ जनरेटर, क्योंकि वैन डेर ग्राफ जनरेटर भी यही प्रिंसिपल पे काम करता है, तो देखते हैं कि वैन डेर ग्राफ जनरेटर किस तरीके से कंस्ट्रक्ट किया गया है और ये किस तरीके से वर्क करता है, कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस वैन डेर ग्राफ जनरेटर ये प्रिंसिपल था, देन कंस्ट्रक्शन देन हाउ इट इज वर्क, स्पेरिकल सेल्स लेने हैं एंड दिस टू स्पेरिकल सेल
one spherical cell is placed exactly at the center of the last spherical cell. ये जो last spherical cell का center होगा, उसके अंदर आपको एक दूसरी spherical cell लेनी है, that is small spherical cell. Small spherical cell is exactly placed at the center of the last spherical cell, and the other small spherical cell is placed near the ground. मतलब ground के नजदीक में यहाँ पे कहीं पे रख देंगे. Now these two small spherical cell is connected by the insulated belt. Insulated ही है ना? Non-conducting. मतलब वही हुआ. It is connected by insulating belt. ये दोनों को हमने insulating belt से connect कर दिया non-conducting belt से. Now here these two pulley, these two small conducting sphere is also called pulley. This two pulley is connected with the electric motor. इसको किसके साथ connect किया होगा? Electric motor. This two pulley is connected with the electric motor to rotate it. इसको हमें यहाँ पे rotate करवाना है, तो rotate करने के लिए किसके साथ connect करेंगे? Electric motor के साथ. तो electric motor से connect करोगे तो ये pulley यहाँ पे rotate होगी, pulley rotate होगी तो इसके साथ जो belt connect किया वो भी rotate होगा. अभी इसके ऊपर हम potential difference कैसे create कर सकते हैं? तो यहाँ पे क्या किया जाता है कि charge जो होता है वो हमें यहाँ पे store करना है. ये surface के ऊपर हम charge store करेंगे. But how can we store this charge? So here first of all charge is produced by the discharge tube. Discharge tube जो होती है वो discharge tube की मदद से हम charge generate करते हैं. And this charge is spread at this point. यहाँ पे इसको spray करते रहेंगे, spray करेंगे. जैसे spray करते हैं वैसे हम charge को यहाँ पे spray करेंगे जो produce होता है. करते होंगे जैसे करते हैं वो आप practically तो आप YouTube पे देख सकते हो, मैं कैसे explain कर सकता हूँ. Here charge is produced by the discharge tube and this charge is spray at this point by using the brush. Brush की help से हम क्या करेंगे? यहाँ पे charge को spray करेंगे. Now this charge is flow through the brush. Sorry, यहाँ पे belt है. Through the belt and reach at the another pulley. ये ऊपर वाली pulley तक चला जाएगा. यहाँ से स्प्रे किया, धीरे धीरे चार्ज कहाँ पे जाएगा? ऊपर वाली पुली में. देयर इज अनदर ब्रश इज कनेक्टेड विच इज कलेक्ट द चार्ज फ्रॉम दिस पुली. ये क्या करेगा? ऊपर वाला ब्रश चार्ज होगा वो स्मॉल पुली, ऊपर वाली पुली से चार्ज को कलेक्ट करेगा. सो इन दिस वे वी कैन स्टोर द चार्ज और इंक्रीज द चार्ज ऑन द सरफेस ऑफ स्फेरिकल सेल. जो लार्ज वाली स्फेरिकल सेल है उसके ऊपर आप चार्ज क्या करते जाओगे? स्टोर करते जाओगे, इंक्रीज करते जाओगे. यहाँ पे चार्ज इंक्रीज होता जाएगा तो दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता जाएगा? इंक्रीज होगा, क्योंकि चार्ज इंक्रीज हो रहा है तो पोटेंशियल इंक्रीज होगा. यहाँ पे पोटेंशियल तो सेम ही रहेगा, यहाँ पे पोटेंशियल सेम रहेगा, लेकिन यहाँ पे पोटेंशियल इंक्रीज होगा. क्यों? क्योंकि चार्ज ले रहा है वो, चार्ज लेता जाएगा तो पोटेंशियल बढ़ता जाएगा, पोटेंशियल बढ़ेगा तो दोनों के बीच में डिफरेंस भी बढ़ेगा. सो इन दिस वे वी कैन प्रोड्यूस द लार्ज अमाउंट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस बाय यूजिंग दिस डिवाइस. तो ये इसका कंस्ट्रक्शन है और वर्किंग कैसे करता है. तो इसमें ये वर्किंग, यहाँ पे स्प्रे किया चार्ज, यहाँ से यहाँ पे गया, यहाँ से वो लार्ज वाले स्फीयर ने कलेक्ट किया, वहाँ पे चार्ज इंक्रीज हुआ, पोटेंशियल इंक्रीज हुआ, देन वी कैन प्रोड्यूस द लार्ज अमाउंट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस. So this is construction, working, and that is the principle of Van de Graaff generator. So explain the construction principle and working of Van de Graaff generator. So ये इतना आपको लिखना पड़ेगा. यहाँ से जो ये एक ये वाला paragraph है, ये इसका construction है इतना. फिर यहाँ पे ये uses दिया हुआ है, ये स्मॉल स्फीयर से वो लार्ज स्फीयर में कलेक्ट करता है, यहाँ पे यूजेस दिया है.
और ये आपका सर्कल टू होगा, ये देखो ये फर्स्ट वाला, ये जो हैंड्स इफ द स्मॉलेस्ट बियर बॉडी कांटेक्ट विद, ये वाला ये आप वर्किंग में लिख सकते हो, वर्किंग। और ये वाला जो पैराग्राफ है ना, अपुली इज कैप्ट द सेंटर ऑफ द बीक्स बियर, यहां से एस ओइंग फिगर से स्टार्ट हुआ ना, एस ओइंग फिगर, और ये एक और दो पैराग्राफ, ये दोनों पैराग्राफ एक कंस्ट्रक्शन है। There is a remove from the bed, or ये लिखना पड़ेगा that is removed from the bed with the help of the another truss and deposited on the same, ये लिखना पड़ेगा construction में, वहाँ से लेके वो सो एसोइन फिगर से लेके नीचे तक आपको लिखना पड़ेगा, तो ये पूरा construction होगा। Here the charge on the sphere of radius capital R1, capital R1 radius के ऊपर charge कितना है, capital Q। अब क्या करेंगे, ये R1 radius वाले sphere को किसके साथ connect करेंगे, R2 के साथ। This sphere of radius R1 is connected with the sphere of radius R2। अगर इसे वायर से या फिर कोई कंडक्टिंग डिवाइस से इसे कनेक्ट कर दोगे तो क्या होगा, क्या होगा कुछ नहीं। व्हेन दिस स्फीयर ऑफ कैपिटल क्यू चार्ज इज कनेक्टेड विद द स्फीयर ऑफ रेडियस आर टू विच हैज अ लेस चार्ज, इसके पास चार्ज है लेकिन थोड़ा कम है, क्या होगा, तो यहाँ पे क्या होगा, चार्ज यहाँ से यहाँ फ्लो होगा, आफ्टर सम टाइम्स चार्ज फ्लो होना बंद हो जाएगा, कब, जब दोनों के चार्ज सेम हो जाएंगे कि जब दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाएगा, क्या सेम होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सेम होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सेम होगा क्योंकि यहाँ पे दोनों स्फीयर अलग अलग है, अलग अलग रेडियस वाले, अगर सेम रेडियस वाले होते तो चार्ज सेम होता, पोटेंशियल तो सेम होता ही लेकिन चार्ज भी सेम हो जाता, लेकिन दोनों की रेडियस कैसी है, अलग अलग है, तो यहाँ पे क्या सेम हो जाएगा, पोटेंशियल। सो नाउ व्हेन द पोटेंशियल बिकम्स इक्वल देयर इज अ नो फ्लो ऑफ चार्ज, तो आफ्टर पोटेंशियल बिकम्स इक्वल द चार्ज ऑन आर वन लेट कंसीडर इट इज क्यू वन एंड चार्ज ऑन आर टू लेट कंसीडर इट इज क्यू टू। पहले इसके पास कैपिटल क्यू चार्ज था, इसके पास चार्ज था लेकिन बहुत कम था, जैसे ही कनेक्ट किया यहाँ से चार्ज यहाँ पे फ्लो होना स्टार्ट होगा, जैसे ही पोटेंशियल इक्वल बन जाएगा दोनों के ऊपर चार्ज की वैल्यू होगी, ये वैल्यू क्या होगी, क्यू वन एंड क्यू टू। नाउ पोटेंशियल ऑफ बोथ द स्फीयर बिकम्स इक्वल, सो वी वन इज इक्वल टू वी टू एंड देयरफॉर के क्यू वन बाय आर वन इज इक्वल टू टोटल वैल्यू, तो यहाँ पे हमें पता है टोटल वैल्यू कैपिटल क्यू जो था वो दोनों में डिवाइड हो गया क्यू वन क्यू टू में, तो ये इक्वेशन हमारे पास है कैपिटल क्यू इज इक्वल क्यू वन प्लस क्यू टू, तो यहाँ पे Q1 plus Q2 लाने के लिए हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर में एडिशन करेंगे, Q1 plus Q2 divide by Q2, तो आपको यहाँ पे भी सेम जो आपने किया वो करना पड़ेगा, R1 plus R2 by R2। Now Q1 plus Q2 is equal to capital Q, therefore capital Q divide by Q2. Divide by Q2 is equal to R1 plus R2 by R2. So the value of Q2 is equal to Q R2 divide by R1 plus. ये value होगी
स्फीयर टू के अंदर चार्ज ऑन स्फीयर वन इट इज क्यू वन एंड क्यू वन इज इक्वल टू कैपिटल क्यू माइनस स्मॉल क्यू टू. टोटल चार्ज क्यू वन प्लस क्यू टू है तो स्मॉल क्यू वन की वैल्यू कैपिटल क्यू में से आप क्यू टू माइनस कर दो. कैपिटल क्यू माइनस कैपिटल क्यू आर टू आर वन प्लस आर टू. यहाँ भी क्यू के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो क्यू आर वन प्लस क्यू आर टू माइनस क्यू आर टू डिवाइड बाय आर वन प्लस आर टू. ये आर वन आर टू हमने कैपिटल क्यू के साथ मल्टीप्लाई किया. मल्टीप्लाई करने के बाद सेपरेट कर दो उसको तो यहाँ से ये क्यू आर टू और क्यू आर टू कैंसिल हो जाएंगे प्लस माइनस. सो द चार्ज ऑन स्फीयर ऑफ रेडियस कैपिटल आर वन ये हो गया क्यू आर वन डिवाइड बाय आर वन प्लस. Okay, now here in lesson 30 we have a figure. In that figure four capacitors are connected. What is the effective value of capacitance and what are the charges on each capacitor? Kya find karna hai? Effective capacitance of this network and charges on each capacitor. C1 ke upar charge kya hoga, C2, C3, C4 ke upar charge kya hoga. ओके कैपेसिटेंस का जो इफेक्टिव वैल्यू है वो तो हम कैलकुलेट कर लेंगे सीरीज पैरेलल कनेक्शन से. लेकिन चार्ज के बारे में यहाँ पे पहले हम देखें तो चार्ज जो होता है वो सीरीज कनेक्शन में सेम होता है. सीरीज कनेक्शन में चार्ज कैसा होगा? सेम, बिकॉज इन सीरीज कनेक्शन करंट फ्लो थ्रू ऑल द कैपेसिटर इज सेम. तो यहाँ पे सीरीज कनेक्शन कहाँ पे है? C2 एंड C3. C2 एंड C3 कैसे कनेक्टेड है सीरीज में? मतलब C2 और C3 के ऊपर चार्ज कैसा होगा? सेम होगा. उसके बाद जब इसका इक्विवेलेंट निकालोगे, इसका इक्विवेलेंट आप निकालोगे, ये इक्विवेलेंट C1 के साथ कनेक्शन में कैसा होगा? पैरेलल होगा. लेकिन C4 के साथ पैरेलल नहीं होगा, तीनों पैरेलल में नहीं होंगे, खाली ऊपर के दो ही पैरेलल में होंगे. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पे ये वोल्टेज लगा हुआ है. अगर ये वोल्टेज यहाँ पे नीचे लगा होता और ये लाइन ऐसे स्ट्रेट होती तो ये तीनों पैरेलल में आ जाते. कौन से तीनों? C2, C3 का इक्विवेलेंट और ये C1 एंड C4. समझ में आ रहा है? लेकिन यहाँ पे अभी तीनों पैरेलल में नहीं है, खाली ये C2, C3 का इक्विवेलेंट जो C2, C3 होगा और C1 दोनों कैसे हो गए पैरेलल में. तो पैरेलल कनेक्शन में क्या होता है कि क्यू की वैल्यू डिवाइड हो जाती है. क्यों डिवाइड हो जाती है? क्योंकि पैरेलल कनेक्शन में करंट डिवाइड हो जाएगा. करंट डिवाइड होगा मतलब चार्ज भी डिवाइड होगा. तो यहाँ पे C1 और C23 का चार्ज जो दोनों डिवाइड हो जाएंगे तो वो हमें डिवाइड करने पड़ेंगे कितना डिवाइड होगा. तो वो डिवाइड कैसे होगा वो हमें डिसाइड करना होगा कि C1 की वैल्यू कितनी है और C23 की वैल्यू कितनी है. अगर दोनों की वैल्यू 100-100 रुपये मिलती है तो दोनों में चार्ज 50-50 डिवाइड हो जाएगा. समझ में आ रहा है? अगर ये C1 की वैल्यू 100 है, अगर C23 का आंसर आपको 100 मिलता है तो इसका मतलब ये होगा कि दोनों में चार्ज इक्वली डिवाइड हो जाएगा. लेकिन अगर समझ लो कि ऊपर की वैल्यू 100 मिल रही है, नीचे की वैल्यू आपको 200 मिल रही है, तो इसमें जो चार्ज होगा वो ज्यादा जाएगा और उसमें चार्ज कम जाएगा. वो हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि कितना जाएगा. ओके, तो इसके बाद क्या होगा? चार्ज की वैल्यू यहाँ पे C1 और C23 में डिवाइड होगी. लेकिन C2 और C3 के लिए चार्ज की वैल्यू कैसे होगी? इक्वल होगी. उसके बाद ये दोनों का जो इक्विवेलेंट निकालोगे, कौन सा इक्विवेलेंट? C1 एंड C23 का इक्विवेलेंट. ये C4 के साथ कैसे कनेक्शन में होगा? सीरीज में होगा, क्योंकि इसके साथ ये तीनों का एक ही कैपेसिटेंस बन जाएगा जो C4 के साथ सीरीज में होगा. तो सीरीज में होगा तो ये तीनों का इक्विवेलेंट जो बनेगा उसका चार्ज और C4 का चार्ज दोनों का चार्ज कैसा होगा? सेम, क्योंकि सीरीज कनेक्शन में. पहले हम फाइंड करते हैं इक्विवेलेंट. इफेक्टिव कैपेसिटेंस ऑफ C2 एंड C3 इसका फाइंड करेंगे. C2 एंड C3 का इफेक्टिव, क्योंकि दोनों सीरीज में दिख रहे हैं,
like consider it is C, C dash consider कर लो. C dash 1 by C2 plus 1 by C3 1 upon 200 plus 1 upon 200 it is 2 by 200 इसकी वैल्यू आई 1 by C dash की तो C dash कितना होगा सोनिया सोनिया देना बोलो कितना होगा नहीं पता आप कर क्या रहे हो इधर क्लास ऐसा करो बाहर घूम के आओ थोड़ा आपको इधर लेक्चर में ध्यान ही नहीं देना तो इधर बैठे क्यों अगर आप दिमाग में ऐसा पहले से पूछ लोगे कि समझना ही नहीं है तो फिर क्या समझोगे अच्छा नहीं लगता है तो नहीं आना चाहिए या फिर छुट्टी ले लो यहाँ पे कोई जबरदस्ती थोड़ी है कितना आएगा बोलो प्रदीप सर अब इसका हम इन्वर्स कर देंगे ये 1 by C dash है तो उल्टा कर दो 200 by 2 सीधा 200 by 2 तो ये वैल्यू कितनी आएगी 100 पिको फेराडे तो C dash की वैल्यू हमें मिल गई पिको फेराडे 100 पिको फेराडे मतलब ये दोनों का इक्विवेलेंट कितना बन गया 100 तो अभी हम नेटवर्क को थोड़ा रिड्यूस करते जाएंगे अभी नेटवर्क क्या होगा तो ये C1 ये हमने यहाँ पे फाइंड कर लिया C dash और यहाँ पे C4 और यहाँ पे बैटरी कनेक्ट है C1 C dash C4 अब अगर हम डायग्राम देखेंगे तो डायग्राम में C1 और C dash दोनों कैसे कनेक्टेड है पैरेलल में कनेक्टेड है ये C1 और C dash कैसे कनेक्ट है पैरेलल तो पैरेलल कनेक्शन में हम क्या करते हैं एडिशन ऑफ द कैपेसिटर इफेक्टिव कैपेसिटेंस ऑफ C1 and C dash. Like consider it is C double dash. ये consider कर लेंगे C double dash. It is C1 plus C dash. और ये value क्या होगी? C1 कितना है? 100. 100 plus 100 200. 100 plus 100 ये value हो गई 200 pico farad. Now C1 एंड C dash का भी हमने फाइंड कर लिया तो और नेटवर्क थोड़ा रिड्यूस कर देते हैं ये नेटवर्क जो होगा अभी ये दोनों की जगह पे एक ही कैपेसिटर होगा यहाँ पे और ये कैपेसिटर कितना C double dash और दूसरा कौन सा कनेक्ट है C4 और यहाँ पे दोनों के बीच में कनेक्टेड है बैटरी तो ये नेटवर्क यहाँ पे रिड्यूस हो गया कितना कनेक्शन अभी C dash एंड C4 ओनली C4 and C double dash कैसे कनेक्टेड है सीरीज में यहाँ पे पैरेलल में नहीं है क्योंकि ये बैटरी कनेक्टेड है यहाँ पे पैरेलल में कब होती है जब यहाँ पे कुछ भी कनेक्टेड नहीं होता तो ये कनेक्शन किसका है सीरीज का तो सीरीज का फाइंड करेंगे इफेक्टिव capacitance of C double dash and C4 consider कर लो कि ये C है 1 upon C double dash plus 1 upon C4 ये answer क्या होगा 1 upon C double dash कितना है 200 और C4 100 क्या होगा वहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा P by
by 200. It is 1 by C. C is equal to 200 by 3 picofarad. So this is the resultant capacitor of given network. 200 by 3 ये resultant value आई पूरे network की. अभी पूरे network में ये जो हमने C find किया वो C किसके लिए है? C double dash and C four के लिए. अभी देखो charge कैसे calculate करना है. तो पहले हम पूरे network का charge calculate कर लेते हैं कि पूरे network के ऊपर charge कितना है. Charge on network. So this charge is capital Q. और ये charge कहाँ से मिलेगा? तो CV करने से हमें मिल जाएगा Q is equal to CV. C की value कितनी है? 200 by 3. और voltage कितना दिया है? 300. तो charge क्या होगा? कितना? यहाँ पे पिको फैराडे है तो 10 raised to minus 12 लगा दो. 2 into 10 raised to minus 8 कूलम. ये किसका चार्ज हुआ? पूरे नेटवर्क का चार्ज. किसका चार्ज है? पूरे नेटवर्क का. अभी देखो ये चार्ज होगा वो जो सेम चार्ज है वोडाफोन. कौन बोला? इधर आ जाओ. कैपिटल Q इज द चार्ज ऑफ द गिवन नेटवर्क. तो अभी ये चार्ज को हम डिवाइड कैसे करेंगे? तो देखो हमने कैपिटल क्यू जो फाइंड किया वो पूरे नेटवर्क मतलब ये जो फोर कैपेसिटर कनेक्ट किए फोर कैपेसिटर का चार्ज है. अभी यहाँ पे ये सी डबल डैश एंड सी फोर कैसे कनेक्टेड है? सीरीज में. तो यहाँ पे आपको ये इसमें से जो चार्ज मिलेगा दैट इज क्यू. इसमें से जो आपको चार्ज मिलेगा पूरे नेटवर्क का चार्ज जो बैटरी में से निकलता है वो कितना होगा? क्यू. क्यू चार्ज निकलेगा और ये क्यू चार्ज ये कैपेसिटर में से फ्लो होगा. ऐसे समझ आ रहा है ना क्या बोल रहा हूँ? यहाँ पे ये जो टोटल चार्ज फाइंड किया वो कहाँ से आएगा? बैटरी में से आएगा. ये बैटरी में से निकलेगा तो यहाँ से करंट फ्लो होगा. इसकी वजह से मतलब यहाँ पे भी चार्ज क्या होगा? कैपिटल क्यू. यहाँ पे भी चार्ज क्या होगा? कैपिटल क्यू. मतलब चार्ज ऑन सी डबल डैश एंड चार्ज ऑन सी फोर कितना होगा? कैपिटल क्यू एंड दैट इज इक्वल टू 2 इनटू 10 रेस्ट माइनस 8. तो आप यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकते हो चार्ज ऑन चार्ज ऑन सी डबल डैश एंड सी इक्वल टू 2 × 10⁻¹⁸ कूलम. अभी फिर से रिवर्स जाएंगे थोड़ा. सी फोर के ऊपर आपको चार्ज मिल गया 2 × 10⁻¹⁸. सी डबल डैश के ऊपर भी आपको कितना चार्ज मिला? 2 × 10⁻¹⁸. तो C डबल डैश आपको कैसे मिला था? C डबल डैश आपको कैसे मिला? तो C1 एंड C डैश का पैरेलल कनेक्शन आपने लिया. ये C1 एंड C डैश का आपने क्या किया? पैरेलल कनेक्शन. तो आपको कितना मिला? C डबल डैश. C1 की वैल्यू कितनी? 100. और C डबल डैश की वैल्यू कितनी? 100. मतलब कि ये जो आपने इसके ऊपर जो चार्ज है ये पैरेलल कनेक्शन है C1 और C डबल डैश का. और C1 C डबल डैश का जो चार्ज इसमें जो चार्ज जा रहा है वो कितना जा रहा है? कैपिटल Q. कैपिटल Q चार्ज है क्योंकि ये दोनों का इक्विवेलेंट क्या है? C डबल डैश. और C डबल डैश के पास कितना चार्ज है? तो कैपिटल Q. अगर ये इसका इक्विवेलेंट है ये दोनों का तो ये दोनों में कितना चार्ज फ्लो होगा? कैपिटल Q. और इसमें ये चार्ज बढ़ जाएंगे दोनों में. दोनों की वैल्यू 100-100 है मतलब दोनों में 50-50 बढ़ जाएगा. तो इसमें क्या होगा? Q by 2. और इसमें भी क्या होगा? Q by 2. दोनों में हाफ ऑफ चार्ज डिवाइड होगा. होगा कि नहीं होगा? तो हम डायरेक्टली यहाँ पे भी लिख सकते हैं कि C1 एंड C डैश के ऊपर चार्ज क्या होगा? क्या
क्यू पे, ये चार्ज कर रहे हो क्यू, ये डिवाइड हो रहा है ना यहाँ पे, पैरेलल कनेक्शन है ना ये दोनों कैसे पैरेलल कनेक्शन में, तो पैरेलल कनेक्शन में चार्ज, ये पैरेलल कनेक्शन से इक्विवेलेंट आपको कितना मिला सीरीज, सीरीज के ऊपर कितना चार्ज है क्यू, तो क्यू ये दोनों में जाएगा, क्यों दोनों में मतलब सीवन और सीरीज में जाएगा, तो पैरेलल कनेक्शन में यहां से करंट i1 फ्लो होगा, यहां पे i2 फ्लो होगा, करंट फ्लो हो रहा है तो चार्ज भी अलग-अलग जाएगा, लेकिन दोनों का जो कैपेसिटेंस की वैल्यू दोनों की कैसी, सेम वैल्यू, अगर सेम वैल्यू तो दोनों इक्वल करंट एब्जॉर्ब करेंगे, तो चार्ज भी दोनों में क्या होगा इक्वल, तो q बता रहा है कि q आएगा, कैसे आप बोल सकते हो q सेम वैल्यू कब मिलेगी जब सीरीज में होंगे, मैं वही बता रहा हूँ कि सेम वैल्यू आपको कब मिलेगी जब सीरीज में होगे, और सीरीज में भी होगे तो कैसे, क्योंकि ये नेटवर्क धीरे धीरे ऊपर जा रहा है तो ये चार्ज भी धीरे धीरे अभी डिस्ट्रीब्यूट होता जा रहा है, पहले कैपिटल क्यू था, कैपिटल क्यू सी फोर के पास है, सी डबल डैश के पास कैपिटल क्यू है, लेकिन ये कैपिटल क्यू अभी किस में बढ़ जाएगा, सी डैश एंड सी वन में बढ़ जाएगा, अभी सी डैश सी वन कैसे कनेक्टेड हो, पैरेलल कनेक्टेड मतलब हाफ हाफ डिवाइड हो जाएगा, तो सी वन एंड सी डैश के पास चार्ज क्या होगा, तो 1 into 10 to minus 8 divide by 2 करना है, charge on C days and C1 is equal to Q by 2 and it is equal to 2 by 2 into 10 raised to minus 8, so it is 1 into 10 raised to minus 8 coulomb. तो C1 एंड C डैश के पास कितना चार्ज आ गया 1 into 10 raise to minus 8, अभी यहां पे C डैश किसी का इक्विवेलेंट आपको दिख रहा है तो C डैश के पास चले जाते हैं, C डैश किसका इक्विवेलेंट है, C डैश के पास कितना चार्ज है 1 into 10 raise to minus 8, तो देखते हैं कि वो कैसे डिवाइड होगा C डैश, तो C डैश किसका इक्विवेलेंट निकाला हमने, C डैश जो इक्विवेलेंट है वो C2 C3 का है, C डैश किसका इक्विवेलेंट है C2 C3 का, और C2 C3 कैसे करेंट है सीरीज में, मतलब जो चार्ज C डैश के पास होगा वही चार्ज C2 एंड C3 के पास होगा, तो चार्ज ऑन C2 एंड C3 इज इक्वल टू चार्ज ऑन C डैश, तो चार्ज ऑन C2 C3 इज 1 into 10 raise to minus 8, चार्ज ऑन C2 एंड C3 इज इक्वल टू 1 into 10 raised to minus 8 coulomb.